ओके, लेट्स स्टार्ट विद द स्टोरी। मैं एक पीसी शॉप में गया था जहाँ पे मैं कुछ कंपोनेंट्स के प्राइसेस पता करने गया था एंड तभी मेरी नज़र एक पीसी केस पे पड़ी। अब देखो, आई हैव अ बिग ब्रेन, मुझे पता है कि मार्केट में कौन से मॉडल चल रहे हैं, लेकिन मुझे यहाँ समझ नहीं आ रहा ये कौन सा केस था। तो मैंने किसी इंटेलिजेंट इंसान की तरह सेंसिबल इंसान की तरह मेरे दुकानदार से पूछा कि भाई बताओ ज़रा ये कौन सा केस है, और उसने भी किसी एक ज्ञानी इंसान की तरह रिप्लाई दिया, मुझे भी नहीं पता। ओके, और उसी वक्त दुनिया थम सी गई, सब स्लो मोशन में होने लगा और मेरी अंतरात्मा मुझसे कहने लगी इस पे क्लिकबेट वीडियो बनाओ। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप जैसे लोग इस वीडियो को देख रहे हो। तो मैं निकल पड़ा एक सफ़र पर, पता करने की ये चीज़ किस जगह से आई है, कहाँ बनी है, कौन है इसका मालिक। तो थोड़ी सी चाइनीज़ सीखने के बाद मुझे पता चला कि ये केस जो है ये है गेम मैक्स का पांडा T802 इको वर्जन। अब इससे पहले कि आप में से कुछ लोग मुझे देशद्रोही होने के लिए रिपोर्ट कर दे, मेरी बात थोड़ी सुन लो, देख लो ये वीडियो। अब ज़्यादा आगे जाने से पहले चलो मैं आपको बता ही देता हूँ, आपको डिस्क्लेमर दे ही देता हूँ कि आप ये केस नहीं खरीद सकते। आप जितने मर्जी अमीर हो, मैं बोलता हूँ आप ये केस नहीं खरीद सकते, बिकॉज ये केस ऑफिशियल इंडिया में अवेलेबल ही नहीं है। कैसे खरीदोगे आप बताओ? तो आप कहेंगे कि इस केस का रिव्यू देख के क्या फ़ायदा, बताओ भाई ये कैसी बात हुई, अजीब बात है। वेल सिंपली कहूँ तो बिकॉज इसका प्राइस और फीचर्स बहुत अच्छे हैं। व्हाट आई वांट यू टू सी इज हाउ मच दे पॉसिबली क्रैम्ड इनटू दिस टाइनी लिटिल केस। तो ये केस 3,500 रुपये का अनऑफिशियली अवेलेबल है। सो टेक्निकली एक एंट्री लेवल बजट मिड टावर केस है। मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूँगा और सीधा शुरू करता हूँ कि इस केस के 5 फीचर्स जो मुझे बहुत अच्छे लगे। पहली चीज़, बिल्ड क्वालिटी। मैं ये कहूँगा कि बिल्ड क्वालिटी बहुत शानदार नहीं है, इट्स नॉट लाइक कि डीप कूल मैक्यूब जैसा है कुछ, लेकिन इट्स ग्रेट फॉर द प्राइस, बिल्कुल एक्सेप्टेबल है प्राइस को कंसिडर करते हुए। दूसरी चीज़, साइड पैनल माउंटिंग। आप ये देख रहे हो, लेट मी टेल यू वन थिंग, दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट साइड पैनल माउंटिंग सिस्टम आई हैव एवर सीन, जो 10,000 रुपये के किसी केस के नीचे है। सिर्फ एक स्क्रू चाहिए आपको और इसका लैच मैकेनिज्म बहुत ही सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा रोबस्ट है। सीरियसली दिस इज समथिंग जो बाकी केस मैन्युफैक्चरर्स को कॉपी करना चाहिए। थर्ड चीज़, RGB इम्प्लीमेंटेशन। भाई इसको कहते हैं RGB इम्प्लीमेंटेशन। आपको अगर यूनिकॉर्न पूप भी डालना है ना अपनी पीसी में, उसका भी मतलब एलिगेंस डालो, उसमें कुछ सोफिस्टिकेशन डालो। वेल ये सोफिस्टिकेशन है। 2 स्ट्रिप्स पतली पतली, वो भी बिल्कुल डिज़ाइन के साथ अच्छी तरह इंटीग्रेट की हुई, अच्छी तरह इम्प्लीमेंट की हुई, और डिफ्यूजन भी बिल्कुल परफेक्ट है, कलर्स बिल्कुल अच्छे लगते हैं। आई मीन क्या कर रहे हो बाकी केस मैन्युफैक्चरर्स, थोड़ी सी इंस्पिरेशन यहाँ से भी ले लो। चौथी चीज़, केबल मैनेजमेंट स्ट्रैप्स। अब देखो ये चीज़ वो है जो आपको NZXT फैंटेक्स जैसे केसेस में मिलती है, और वो केसेस नॉर्मली 6, 6.5, 7, 8, 9, 10 हज़ार के होते हैं। ये काम बहुत आसान बनाती है एंड सीरियसली अगर मैं बोलूँगा, अगर आपको जल्दी काम करना है ना केबल मैनेजमेंट का, ये ज़रूरी है फीचर। पाँचवीं चीज़, ओपन PCI एरिया। नॉर्मली क्या करती है कंपनी, पैसे बचाने के चक्कर में सारे जो PCI स्लॉट्स होते हैं उनको ब्रेकेबल टाइप का बनाती है, यानी उसको आपको तोड़ना पड़ता है हर बार जब भी आपको नया ग्राफिक्स कार्ड या नया एक्सेसरी ऐड करना है। तो वो फालतू का खर्चा, लोहे भंगार में भी वो बिकता नहीं है जो लोहा वो लगाते हैं वहाँ पे। तो उसकी बजाय यहाँ पे रीयूजेबल स्लॉट्स है, ठीक है, और थंब स्क्रूज के साथ है, अच्छी क्वालिटी के है, एयर फ्लो पास होती है अच्छी। 7-8 हज़ार में मैं जानता हूँ कुछ ऐसी कंपनी जो 7-8 हज़ार के केसेस में ये चीज़ नहीं डालती। RGB हब, भाई मैं कंप्लेन कर करके थक गया हूँ कि प्लीज़ प्रोप्राइटरी टेक्नोलॉजी वाले हब मत डाला करो अपने RGB इम्प्लीमेंटेशन के लिए, कनेक्टर ढूंढने को नहीं मिलते। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात लगी मुझे, इन्होंने यूनिवर्सल RGB कनेक्टर दिया है। एटलीस्ट ये एंटी स्पोर्ट्स के उस ह्यूमन सेंटीपीड तरीके से तो बहुत ही अच्छा है। वेल ये तो मैं कहूँगा। 2 USB 3 पोर्ट्स, फाइनली किसी को रियलाइज़ हुआ कि आप एक सिंगल केबल पे 2 USB 3 पोर्ट्स भी डाल सकते हो, ठीक है। बाकी कंपनी जहाँ पे आपको कंजूसी करते हुए सिर्फ एक USB 3 पोर्ट डालती है सामने फ्रंट पैनल पे, यहाँ पे आपको 2 मिलते हैं। मैं चाहता हूँ ये ज़्यादा इंप्लीमेंट हो, जब आपके पास ऑलरेडी USB-C आ गया है, अभी तो टाइम आ गया USB 3 डालने का। अगला पॉइंट, फुल साइज डस्ट फिल्टर। इमेजिन कर सकते हो फुल साइज डस्ट फिल्टर है यहाँ पे। एक काम करो, अपना हाथ देखो ज़रा, अपना आर्म निकालो सामने और उसको देखो कितना लंबा है। वेल उतना लंबा डस्ट फिल्टर यहाँ पे है, और ये कहाँ से निकलता है? फ्रंट से। आप मुझे बताओ ये कितने केसेस में है और उनका मुझे दाम बताना ज़रा। तो ये चीज़ यहाँ पे इम्प्लीमेंट की गई है, तो बाकी कंपनी सो रही है क्या? अब यहाँ पे आपको एक ऐसा फीचर भी मिल रहा है जो मैं कह सकता हूँ आपने 10,000 के नीचे किसी और केस में बहुत कम देखा होगा, या फिर 1-2 गिने चुने मॉडल होंगे जिसमें ये अवेलेबल है, और वो है ग्राफिक्स कार्ड का एंटी सैग सपोर्ट। बेसिकली ये कार्ड को झुकने नहीं देता, जो आप बेंड कार्ड देखते हो ना किसी बिल्ड में, तो ये इस चीज़ को करेक्ट करता है और कार्ड को अच्छी तरह स्टेबल करके रखता है। फ्रंट पैनल पे जो RGB लाइट्स है उसको इम्प्लीमेंट करने का, उसको कनेक्ट करने का जो तरीका है ना, वो सीधा लियानली के लैनकूल 2 से निकाला है।
एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है, बहुत ही कन्वीनियंट तरीका है जहाँ पे बिना किसी केबल मैच के आप फ्रंट पैनल निकाल सकते हो। और ये मैंने लैनकूल या सिर्फ एक दो दूसरे केसेस को छोड़ के जो इंडिया में अवेलेबल नहीं है मैं बताऊँ तो, उनको छोड़ के आज तक किसी दूसरे बजट केस में तो बिल्कुल नहीं देखा। लाइट्स तो छोड़ो, ये जब फ्रंट पैनल की प्लास्टिक की क्वालिटी ना, एंटी स्पोर्ट्स मैं कह रहा हूँ, शर्म खा जाएगी जब आप ऐसे पैनल क्वालिटी देखोगे। प्लास्टिक है, मैं कहता हूँ ये प्लास्टिक है, लेकिन जितना हैवी है ना, कुछ स्टील पैनल्स इतने हैवी नहीं होते जितना ये डेंस प्लास्टिक है। तो ये मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी। और बताऊं, ये आप टैब्स देख रहे हो, ये प्लास्टिक के टैब्स जो आपको रियर फैन की केबल निकालने के लिए दी गई है। ये छोटे छोटे पिन्स देख रहे हो अपने ऑडियो केबल्स वगैरह को, या कोई पतली फैन केबल को फिट कर सकते हो यहाँ पे। ये छोटे छोटे टचेस मैं आज तक सच बताऊं महंगे केसेस में मैंने नहीं देखे, बहुत कम केसेस में ऐसे छोटे टचेस देखे हैं। वेट 5 से ज़्यादा हो गए फीचर्स। क्या फ़र्क पड़ता है भाई, मुझे तो बताना था, मैंने बता दिया। मैं कहता हूँ अगर एक केस 6,000 रुपये का भी हो ना, तब भी ये वैल्यू फॉर मनी केस होगा, लेकिन ये सब आपको 3,500 में मिल रहा है। सो ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है। मे बी कंपनीज हमें लूट रही है हमारी गवर्नमेंट की तरह, या फिर कुछ और घपला हो रहा है यहाँ पे। अब थोड़ी सी बात करते हैं इस केस के प्रॉब्लम्स के बारे में, और सबसे पहले शुरुआत करते हैं, इसमें फैंस नहीं है कोई, एटलीस्ट इस वर्जन है। बिकॉज मैंने जो चाइनीज़ सीखी थी तो मैं चाइनीज़ वेबसाइट पे जाके मैं चेक किया कि इसका एक टॉप वेरिएंट भी आता है जहाँ पे आपको एक RGB फैन भी मिलता है साथ में, प्रॉपर ARGB 3 पिन वाला विद ए फैन कंट्रोलर हब। तो वो तो इससे भी ऊपर है, और उसका प्राइस मुश्किल से ना 1,000 रुपये एक्स्ट्रा है। तो ये छोटा वाला वर्जन था, तो इसलिए यहाँ पे कोई फैन नहीं मिलता आपको बिकॉज ऑफ इट्स ब्लॉकेज। वहाँ पे एक्चुअली इतनी एयर फ्लो पास नहीं हो पाती, तो टेम्परेचर जितने होने चाहिए उससे 5 डिग्री ज़्यादा रहते हैं। और ये मैं टेस्ट करने के बाद बता रहा हूँ, मैंने 3 टेस्ट रन किए, एक एट स्टॉक यानी बिना किसी फ़ैन के, एक उसके बाद विद फैंस, और एक विद फैंस बट विदाउट द फ्रंट पैनल। तो ये 3 टेस्ट थे, और ये रहे उसके रिजल्ट जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। अब आप मुझे चाहे जो मर्जी कह लो, देखो मैं आपको जितना मर्जी इस केस को बेचने की कोशिश करूँ, मैं आपको बेच नहीं सकता बिकॉज ये केस अवेलेबल ही नहीं खरीदने के लिए। बाय चांस किसी के पास, किसी दुकानदार के पास आपको ये डेमो पीस मिल जाएगा, लेकिन इसका कोई ऑफिशियली एग्जिस्टेंस नहीं है इंडिया में। मैंने बहुत ढूंढने की कोशिश की, लेकिन एटलीस्ट मुझे तो नहीं मिला। तो ये वीडियो बनाने का मकसद क्या था मेरा? ये वीडियो बनाने का मकसद मुझे भी नहीं पता, सच बताओ तो क्यों बनाई मैंने, टाइम पास करना था। तो ये वीडियो बनाने का मकसद एक्चुअली ये था कि मैं ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाना चाहता था कि सस्ते केसेस में भी फीचर्स डाले जा सकते हैं। जो सर्कल, इंटेक्स, आईबॉल, जेब्रॉनिक्स, इन सब के केसेस देखता हूँ, एंटी स्पोर्ट्स वगैरह कुछ मॉडल्स देखता हूँ, तो मैं देखता हूँ कि उसमें कितने सारे फीचर्स डाले जा सकते थे लेकिन डाले नहीं गए, या जो डाले गए हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन इतनी ख़राब है कि वो मतलब बात करने लायक नहीं है। क्योंकि मैंने ऑफिशियली चेक किया था कि इसको केस को होलसेल में खरीदने का कितना प्राइस है, तो होलसेल में ये केस 2500 रुपये में है 300 पीसेस के लिए। तो यू कैन क्लियरली इमेजिन कि ये सब फीचर्स ऐसे दाम में इम्प्लीमेंट करना पॉसिबल है, लेकिन कंपनीज कर नहीं रही बिकॉज जस्ट ऑफ कॉस्ट सेविंग्स। ठीक है, लेट्स गेट इट सीरियस। अगर आप चाइना से ही केसेस मंगा रहे हो, अपने चाइना में ये केस बने, तो आई कैन क्लियरली सी कि आप ये चीज़ अभी भी यहाँ पे मतलब कम दाम में अपने कंज्यूमर्स के लिए ला सकते हो। तो प्लीज़ मैं कहूँगा कंपनीज थोड़ा डिज़ाइन अपने मतलब कोशिश करो, नए फीचर्स ऐड करो, एंड योर प्रोडक्ट विल स्टैंड आउट फ्रॉम द रेस्ट ऑफ द कॉम्पिटिशन। तो बात ऐसी है कि मैं चाहता हूँ कि कंपनीज ऐसे जो मॉडल्स, अगर वो चाइना से ही सामान उठा रही है, तो ऐसे OEMs को कांटेक्ट करें जहाँ से ये केसेस मिलते हैं। यूज़र एक्सपीरियंस की तरफ से देखा जाए तो बहुत अच्छे हैं। तो आई डोंट नो इस वीडियो का क्लोजर क्या है, मतलब इस वीडियो को मैं कैसे कंक्लूड करूँ। मैं इसको बेच भी नहीं सकता, तो मैं क्या करूँगा कि डिस्क्रिप्शन में कुछ ऐसे केसेस की मैं इन्फॉर्मेशन छोड़ दूंगा जो मुझे अच्छे लगते हैं, और उन केसेस के रिव्यूज़ भी छोड़ूंगा जो मैंने किए हैं, तो आप उनको चेक कर सकते हो। वही 5,000 के नीचे वाले कुछ केसेस हैं, वो बहुत अच्छे केसेस हैं, लेकिन इसको देखने के बाद मुझे लग रहा है कि एक नया बेंचमार्क मतलब मुझे मिल गया कि मैं क्या एक्सपेक्ट कर सकता हूँ एक पर्टिकुलर प्राइस रेंज में। एंड आई रियली होप कि कोई कंपनी वाला, यानी जो एटलीस्ट इंडियन कंपनी जैसे आईबॉल, इंटेक्स या कोई भी रिप्रेजेंटेटिव है, तो वो देख रहा हो इस वीडियो को, वो इसको देखे और कुछ अपने ऊपर वाले लोगों को बताए, अपने ऊपर की मैनेजमेंट को बताए कि ये भी ऑप्शन है, ऐसे केसेस भी मार्केट में लाए जा सकते हैं। देखो बेचना तो चाइनीज़ माल है सबका, ठीक है, चाइनीज़ माल ही बेचना है सबने, तो अच्छा चाइनीज़ भी लाया जा सकता है। तो आई होप गाइज आपको ये वीडियो अच्छी लगी। हमेशा जैसे मैं बोलता हूँ आपको अपने स्वाद अनुसार लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, लेकिन इस बार मैं एक रिक्वेस्ट और कर देता हूँ कि प्लीज़ अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके सामने ऐसा कंटेंट लाता रहूँ, तो हमारे चैनल के बारे में थोड़ी तारीफ वगैरह कर देना अपने ग्रुप्स या कम्युनिटीज़ में। मैं कोशिश कर सकूँ और भी ज़्यादा प्रोडक्ट्स, रिव्यूज़ या ऐसे कंटेंट आपके लिए ला सकूँ। मैं मिलूँगा आपको अगली बार। टिल देन बाय।